ऑटर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बिल्कुल अच्छे होंगे हमारी तरह। यस, तो हम जा रहे हैं घूमी करने के लिए। तुम आई तो हमें बाय बाय करने लगती हूँ। भी बैठी है आगे, ये ड्राइवर अंकल है हमारे साथ। हम कहाँ जा रहे हैं घूमने? हम जा रहे हैं जिम कॉर्पोरेट। न्यू ईयर सेलिब्रेशन करने जा रहे हैं आज हम फर्स्ट टाइम। अभी हम ही लोग जा रहे हैं, फैमिली नहीं जा रही है इस बार हमारे साथ। हम लोग ऐसे फर्स्ट टाइम जा रहे हैं। हाँ, और घर से निकल चुके हैं हम लोग। और ये देखो बाहर मॉर्निंग हो गई, अभी तो 10:30 बजे आया। और सर कहाँ है अभी तक हम हापुड़ी क्रॉस किया है। इसके आगे देखते हैं, अभी हमें पहुँचने में लगेगी 4-5 घंटे। बाकी पता चलता है कि कितना टाइम होता है। और टाइम करते हैं पहुँचने के बाद। फ्रेंड्स, अभी फाइनली हम लोग रुक गए हैं एक जगह पे, क्योंकि अभी हम लोग चलते चलते बहुत ज़्यादा थक गए थे। अब और एक्चुअली क्या हुआ कि हमें रास्ते में ना कोई भी ढाबा वगैरह भी नहीं मिला जहाँ पे हम चाय पी लेते। तो अभी हमें रुके हैं हम यहाँ पर एक होटल पड़ा बीच में। तो हमने सोचा बच्चों को भी थोड़ा भूख सी लग रही थी और थोड़ा ड्राइवर भैया को भी चाय वगैरह देना था, और हम लोगों का भी चाय पीने का मन कर रहा था। मेरा भी सर हैवी हो गया इतनी देर से चलते चलते। तो बस अभी हम लोग रुके हैं। अभी हम पियेंगे कुल्हड़ की चाय और बच्चे खाएंगे बर्गर वगैरह। और बहुत लंबा रास्ता है, फैमिली के साथ ज़्यादा मज़ा आता है। ये तो है। तो अभी हम आए हैं, कुछ बोर हो रहा है, कुछ लंबा रास्ता है ना एक्चुअली, तो थोड़ा इसलिए ज़्यादा लग रहा है। हाँ, जब पहुंच जाएंगे तब वहाँ पर ज़्यादा मज़ा आएगा आई थिंक। अभी क्या है कि एक्चुअली रास्ता भी थोड़ा लंबा हो गया था। और क्या हुआ कि हम लोग ऐसे फ़र्स्ट टाइम आए हैं। मैं आपको बताऊं कि हम लोग ना हमेशा घर पे ही सेलिब्रेट करते हैं न्यू ईयर, बट इस बार क्या हुआ सडनली कि ना इनके ऑफिस में कुछ लोग जा रहे थे, तो वो अपनी गाड़ी से हैं वो लोग और हम लोग अपनी गाड़ी से हैं। तो सब लोग अलग अलग अपनी अपनी गाड़ी से जा रहे थे, मतलब 2-3 फैमिली और हैं इनके साथ। तो बस अभी हम पहुँच जाएंगे, 1 घंटा और लगेगा हमें। और वो क्या है, थोड़ा अननोन लोग हैं, पता नहीं, देखते हैं वहाँ पे पहुँचेंगे कि कैसे हैं वो लोग। थोड़े ऑफिस के लोग होते हैं तो वैसे भी थोड़ा अजीब लगता है। अभी बस देखो आ गए ऑफिस पे, ऑर्डर कर रहे हैं हम वहाँ पे। ऑर्डर कर दिया, वेट कर रहे हैं हमको आने का। सरदार लोग जो है ना भंडारा वगैरह करवा रहे थे, देखो मेरी पूरी गाड़ी में आग दे रहे थे। हलवा है, एक खिचड़ी है, राइस वगैरह सब कुछ है। और अभी बैठे हुए हैं हमारा नाश्ता में, अभी कॉफी है, अभी 9 टाइम लगने वाला है अब हम पहुँच चुके हैं रामनगर, हमारा होटल आने वाला है। देखो यहाँ से शुरू होती है, गाड़ियाँ हैं खड़ी हुई। हाँ, अच्छा अंदर जाते हैं इसमें से। दोबारा मैंने उठा लिया। ये देखो सारा स्टार्ट हो गया है। तो अभी जो जंगल है, जिम कॉर्पोरेट है, उसी के बीच में चल रहे हैं। इधर उधर जंगल है,
वेलकम बैक टू माय चैनल। हम लोग पहुंच चुके हैं अपने रिजॉर्ट में। ये है हमारा रिजॉर्ट, बहुत सुंदर है, बहुत ही सुंदर है। ये देखो कोहो। अभी ये चेक इन कर रहे हैं, अंदर है ऑफिस में उनके। यहाँ पे बच्चे शुरू हो गए अपने गेम्स वगैरह। हाँ भैया है, गाड़ी बाहर ही खड़ी हुई है। पीयू ध्यान से उसको छोड़ दो, तुम झूलो। मजा, इसको नहीं चलाना इस पे। ये है हमारा रिजॉर्ट। यहाँ पे सामने आओ। फ्रेंड्स, जब मम्मी आई थी ना तो मुझे पता, जब मैं पापा के साथ आई थी। अभी हम जा रहे हैं ऊपर, हमारा रूम है। ये है व्यू यहाँ का। आओ, ये हम आए अपने रिजॉर्ट के टेरेस पे। ये है लेपर्ड। होगा इधर, इसको टच कर दो। को टच करना है इसको, को देखो। हाँ जल्दी आओ। पागल नकली है, टेडी है ये, और नहीं तो क्या। तुम पागल हो, तुम्हें क्या लगा रियल है ये? आओ इधर आओ, देखो मैं हिलाऊं इसे। को डर रही है इससे। पीयू भी डर रही है। पीयू ये पागल आर्टिफिशियल है। को कैसा है? को टच करो। दीदी डर रही है। आओ आओ इधर आओ, ये देखो देखो गए दोनों। पीयू रुकना, एक मिनट रुको। ये देखो व्हाट अ ब्यूटीफुल। यार ये दोनों ना, पीयू 2 मिनट रुक नहीं सकती हो? मुझे टाइगर से बहुत डर लगता है। हाँ हाँ, ये देखो। आपको दिखाती हूँ अपना रूम। ये हमारा रूम ऊपर है, ये सेकंड फ्लोर पे। ये देखो, ये नीचे का व्यू है। लाइट्स ऑन हो गई हैं। ये है पूल, ये है टेरेस के लिए रास्ता, और ये है नीचे का व्यू। वाओ, व्यू डाउन, सिट डाउन। ये है हमारे रूम का आगे का एरिया जो होता है, बालकनी टाइप। यहाँ पे हम टी पियेंगे मॉर्निंग में बैठ के। हाय, शो मी योर रूम। दिस इज आवर रूम। कोहो, कहाँ जा रहे हो? ये देखो फिर शुरू हो गई इसका जंपिंग स्टार्ट हो जाता है। ये है हमारा एक प्यारा सा रूम। पीयू क्या कर रही हो बेटा? ये है वॉशरूम, ये है मिरर, मिल्क पैक, मिल्क पाउडर है। वॉशरूम में आओ जाके एक बार। ये है सोफा का में एक बेड है यहाँ पर। ये है टीवी, ये है टेरेस, सॉरी ये है बालकनी का एरिया। हाँ शो हुआ है फैन। वेलकम बैक। अभी हम आ गए नीचे, चेंज वगैरह करके फ्रेश वगैरह होके, और अभी हम लोग पियेंगे सूप, टोमेटो सूप। स्टार्ट हो गया हमें बोन फायर। ये देखो वो बैठे हुए लोग, इनके ऑफिस के साथ के जो बंदे हैं वो लोग बैठे हुए हैं, और भी काफ़ी फैमिलीज हैं यहाँ पे। हेलो, हम आ गए नीचे यहाँ पे। कोई मेहनत है, लाइक यू।
अच्छा है ये लो उधर पे आ रही अभी जिंदा हूँ तो जी लेने दो, जी लेने दो, भरी बरसात में पी लेने दो। आपने क्या बोला क्या बोला क्या बता दी क्या बोला लगाओ हम लोग झूल रहे हैं झूला और देखो वहाँ पे ये बच्चे झूल रहे हैं झूला ये घर बैठे हुए फ्रेंड्स के पास और ये देखो क्या कर रहे हो यार पीहू सारी जींस पजामे गीली हो जाएगी हमारी मजा आ रहा है पीहू लग जाएगी तुम्हें तो हम बहुत अच्छा है यार यहाँ का नाइट में देखो कितना सुंदर रिजॉर्ट है ये देखो न तुम कम हो न हम कम है, चाहिए यार की यारी निभानी। तू डांस करती है मम्मी आपको वीडियो भेज रही है डांस कर रही है अजी वाह स्मोक भी कर रहे हैं वहाँ से तो मिलते हैं रात के डिनर पे अरे चिली पनीर आया दूध ज़्यादा वेज है नॉन वेज इसको पर डाल देते हैं ये चिली पनीर लाडू झूला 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 फ्रेंड्स अब ये हम आ चुके हैं नीचे डिनर के लिए हम लोग वापस ऊपर चले गए थे स्नैक्स वगैरह लेके और बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है मज़ा आ रहा है बहुत ज़्यादा बट ये जो खाना है ये बंद में है अभी हम जा रहे हैं अंदर ये था बाहर का एरिया यहाँ पे हमने स्नैक्स लिए थे थोड़े से क्या हो यार हम डिनर के लिए है ये डिनर और हम आ चुके हैं नीचे डिनर के लिए हम लोग करें डिनर हम करेंगे के लिए अपना सो गई थी सर में मेरे बहुत तेज दर्द हुआ था आज हवा लगी थी बहुत ज़्यादा चुचू सो रही है तो ना पापा का ये पहन के आया मुफलर इतनी ठंड हो रही है मैं अपनी टोपी भी पहन के आया हम लोग फोटो खिंचाएंगे सो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने अपना डिनर वगैरह सब कुछ ले लिया है मतलब खाना पीना हो चुका है स्नैक्स भी हो गया है डिनर भी हो गया है और अभी हम जा रहे हैं सोने के लिए अपने रूम से में वापस क्योंकि यहाँ हो रही है बहुत ज़्यादा ठंड हालांकि बोन फायर अभी भी लगी हुई है यहाँ पे वो देखो वो खड़े हुए हैं पीयू को लेकर वहीं पे पीयू बैठी है बाकी इनके फ्रेंड्स वगैरह भी बैठे हुए हैं सब लोग बातें कर रहे हैं थोड़ा सा और अभी सब लोग जा रहे हैं सोने के लिए और उसके बाद में हाँ अभी हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए और इस वाली आज आपने देखा होगा कि मैं घर कैसे आई थी यहाँ पे और हम लोगों ने यहाँ पे आके क्या क्या किया उसकी मैंने छोटी छोटी सी क्लिप्स बनाई थी वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी और अब हम लोग जाएंगे कल दूसरे वाले रिजॉर्ट में जहाँ पे न्यू ईयर सेलिब्रेशन भी होने वाला है और मैंने आपको बताया था कि हम लोग फर्स्ट टाइम आए हैं ऐसे फैमिली से दूर तो थोड़ा अजीब सा तो लगता ही है बट हाँ अच्छा लग रहा है यहाँ पर भी खैर और बाकी मैं आपको दिखाऊंगी अपनी कल की नेक्स्ट वीडियो में वहाँ पे हम लोग भी ऐसे फ़र्स्ट टाइम जाना है अभी पता नहीं है कि वहाँ पे क्या क्या होने वाला है बाकी ये है कि देखेंगे तो पता चलेगा कि क्या होगा वहाँ पे तो आगे की वीडियो को देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और आगे का देखने के लिए वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा और इस चैनल को प्लीज़ लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा थैंक्स फॉर वॉचिंग अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना थैंक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय गुड नाइट